नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आशा करता हूँ अच्छे होंगे। मेरा नाम है सनोज कुमार। उमंग स्टडी में आप सभी का स्वागत है। तो फ्रेंड्स, अभी लोग प्रेजेंट हैं TCS I-1 डिजिटल जोन धनबाद झारखंड के सामने में, और हमारे साथ मिस दीक्षा जी हैं जिन्होंने आज SSC CGL का मेंस का टाइपिंग टेस्ट को अटेंड किया है 2 मार्च सेकंड शिफ्ट में। तो दीक्षा जी, क्या कहना चाहेंगे आज के पेपर के बारे में। पेपर ऑल ओवर इजी टू मॉडरेट था और इंग्लिश, मैथ, रीजनिंग और जीके लगभग सब इजी। मेरे को लगा इंग्लिश, मैथ और रीजनिंग इजी था एंड जीके थोड़ा मॉडरेट टू टफ था। और कंप्यूटर का लेवल बहुत अच्छा था, अटेंड करने लायक था। मीन्स मॉडरेट टू, इसको भी हार्ड कहेंगे, मॉडरेट टू हार्ड था। और टाइपिंग तो लगभग अच्छा था, एवरेज। मेरा तो पहले ही हो गया था टाइपिंग, 5 मिनट पहले कंप्लीट। तो टाइपिंग का प्रैक्टिस कितने समय से कर रही थी आप। ज़्यादा नहीं, बस 1 मंथ किया था मैंने। अच्छा, जस्ट 1 मंथ। हाँ, और डेली 1 आवर। तो टाइपिंग को लेकर के जो आपको इंस्ट्रक्शंस दिए गए थे, वो सारे इंस्ट्रक्शंस प्रॉपर एग्जामिनेशन में फॉलो किए गए थे। हाँ, फॉलो किए गए थे। पहले जो टाइपिंग था, पहले हमारा मॉक किया गया था 10 मिनट का। दैन उसके बाद फिर थोड़ा 3 मिनट का ब्रेक था। और उसके बाद फिर हमारा एक्चुअल जो टाइपिंग था वो करवाया गया था 15 मिनट्स का। दैन उसके बाद वेरिफिकेशन था 3 मिनट्स का, बस। तो जो पैराग्राफ दिया गया था, उस पैराग्राफ में जो वर्ड्स का कॉम्बिनेशन था, वो किस तरह के वर्ड्स थे। शॉर्ट वर्ड्स थे, मीडियम वर्ड्स थे या लॉन्ग वर्ड्स थे। बहुत इजी। न्यूमेरिकल तो आई थिंक एक भी नहीं था। सारा अल्फ़ाबेट्स ही था। अच्छा। या कॉमा कुछ थे, पंक्चुएशन मार्क्स कुछ थे। बाकी ऑल ओवर इजी था, ज़्यादा लेंदी नहीं था। हाँ, तो आपने टाइपिंग की प्रैक्टिस कहाँ से करी थी। घर पे। अच्छा, खुद से। हाँ, खुद से किया। सेल्फ। हाँ, सर। आपने किसी प्लेटफॉर्म का सहारा नहीं लिया। नहीं, बस सिंपल जो आपका फ्री अवेलेबल है, टाइपिंग बाबा और सोनी टाइपिंग, बस उसी से किया। अच्छा। तो ये आपका फर्स्ट अटेम्प्ट है। नहीं, सेकेंड अटेम्प्ट। इससे पहले वाला अटेम्प्ट आपने कब लिया था। पहले अभी जून में जो 2021 का था, उस समय लिया था। तो उसमें और इसमें क्या कुछ डिफरेंस देखने को मिला। डिफरेंस तो नहीं, लेवल तो सेम था। बस हाँ, मेंस का जिस तरह से पैटर्न है, वो पैटर्न अभी चेंज हुआ है, अभी न्यू पैटर्न आया है। तो उसके हिसाब से हो सकता है कि अलग कट ऑफ वगैरह थोड़ा वेरीफाई करें। बाकी एग्ज़ाम का जो लेवल था वो सेम ही था। और इस बार तो रीजनिंग भी ऐड हुआ है, इंग्लिश भी ऐड हुआ है। इंग्लिश नहीं, जीके ऐड हुआ है, रीजनिंग और जीके ऐड हुआ है। तो बाकी ऑल ओवर तो अच्छा था। तो न्यू पैटर्न आप लोगों के लिए बेनिफिशियल साबित हुआ या फिर लगा कि नहीं पहले वाला ही ठीक था। नहीं, पहले तो मैंने नहीं दिया है। और इस बार वाला मुझे लगा अच्छा था। मीन्स मैं बैंक की भी प्रिपरेशन कर रही हूँ, तो उसके हिसाब से मुझे उसी के लेवल का लगा, मिलता जुलता लगा। तो आज का जो ओवरऑल पेपर का लेवल था, उसके अकॉर्डिंग इजी टू मॉडरेट। हाँ, आपके अनुसार कट ऑफ क्या रह सकता है, अगर आपको प्रेडिक्शन करने के लिए कहा जाए तो। मुझे तो लगता है 250 एवर भी जाएगा। अच्छा, जिस तरह का लेवल था। हाँ। तो आपने जो एग्जामिनेशन दिया, सेंटर के अंदर किसी तरह की कोई परेशानी नहीं, कोई परेशानी। एवरीथिंग ओके। और एंट्री में क्या क्या डॉक्यूमेंट्स स्टूडेंट को लेकर के आने हैं, और आप क्या क्या लेकर के आई थी। जैसे कि एडमिट कार्ड, आधार कार्ड, तो फोटो जो जिसका शायद ज़रूरत नहीं हुआ, हाँ। दे दिया गया। एंड बस कैसे हैं आप सब। एंट्री के हाँ, ये कोविड वेरिफिकेशन। अच्छा। एंट्री के दौरान किसी तरह की कोई परेशानी नहीं, कोई परेशानी। अच्छा। तो ये जो पेपर आप लोगों का आज आया था, टाइमिंग क्या लगा, परफेक्ट था या फिर लगा कि नहीं टाइमिंग थोड़ा और होना चाहिए था। नहीं, टाइमिंग एकदम परफेक्ट था। टाइमिंग आपका बच भी जाता अगर आप और थोड़ा सा स्पीड करिए। बाकी इंग्लिश और जीके भी अच्छा टाइमिंग था। मैथ्स के लिए थोड़ा सा टाइमिंग कम पड़ा, लेकिन वो अपने स्पीड के हिसाब से। एग्ज़ाम का क्वेश्चन अच्छा था, तो आपके टाइमिंग अच्छा था। टाइपिंग का भी टाइमिंग बहुत अच्छा था। और बाकी 2 घंटे का टाइमिंग। टाइपिंग को फर्स्ट बार इंट्रोड्यूस किया गया या पहले भी टाइपिंग थी। नहीं, पहले टाइपिंग थी, लेकिन आई थिंक टाइपिंग में कुछ ये डिस्क्रिप्टिव तो था, डिस्क्रिप्टिव जो था। उसके बाद आई थिंक स्पीड टेस्ट कुछ था, डाटा एंट्री कुछ था, मेरे को याद नहीं है, मैंने पहले दिया नहीं है इसलिए। तो पेपर के लिए आप कुछ मॉक टेस्ट वगैरह भी लगाती थी। हाँ, मॉक टेस्ट, टेक्स्ट बुक, बस। कुछ फ़ायदा हुआ टेक्स्ट बुक से। हाँ, बहुत फ़ायदा हुआ। जैसे मॉक तो देने से आपको फ़ायदा हो गई। अच्छा। चाहे आप कोई भी एग्ज़ाम की तैयारी करें, मॉक आपको रेगुलर बेसिस पे देना चाहिए। हाँ, टेक्स्ट बुक स्पीड भी एक्यूरेसी भी दोनों मेंटेन करके चलिए और मॉक देते रहिए, बस। टेक्स्ट बुक के मॉक से क्या फ़ायदा हुआ, मतलब टेक्स्ट बुक का जो कंटेंट था वो एग्जामिनेशन रेलेवेंट था या इरेलेवेंट था। नहीं, एग्जामिनेशन से थोड़ा सा टफ बनाया गया था आई थिंक टेक्स्ट बुक। और बाकी एग्ज़ाम में और भी इजी पेपर आता है। अच्छा।
फ्यूचर के कोई एस्पायरेंट्स अगर इस वीडियो को देख रहे होंगे तो उन फ्यूचर एस्पायरेंट्स के लिए क्या मैसेज देंगे? फ्यूचर एस्पिरेंट्स के लिए यही कि बस आप रेगुलर प्रैक्टिस करते रहिए, मॉक देते रहिए ज़्यादा से ज़्यादा, और इधर उधर ये सब मत देखिए कि क्या कैसे क्या है, बस ये जानिए कि अच्छा आ रहा है पेपर, अपने आप पे कॉन्फिडेंट रखिए और अच्छा रहा पेपर बहुत अच्छा जाएगा। मॉक टेस्ट का जो कंटेंट था वो डिफिकल्टी वाइज बताया कि ओरिजिनल में थोड़ा डिफिकल्ट था, ओरिजिनल में थोड़ा आसान था। हाँ, थोड़ा पैटर्न वाइज सेम था या फिर पैटर्न वाइज भी कोई बदलाव था? नहीं, पैटर्न वाइज भी सेम था, पैटर्न वाइज बिल्कुल सेम था। प्रीवियस ईयर के कुछ क्वेश्चन वगैरह लगाइए, अच्छा था। और कोई फाइनल मैसेज? नहीं, आपका उमंग स्टडी मैं देखती हूँ, मैंने देखा है अच्छा। यूट्यूब पे। हाँ, और बाकी ऑल द बेस्ट सबको, अच्छा जाएगा सब, ब्रेकर लेग। ठीक है, थैंक यू एंड ऑल द बेस्ट आपको रिजल्ट के लिए। वेलकम। तो फ्रेंड्स, हमारा ये रिव्यू कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा, और हमारा टेक्स्ट बुक का कूपन कोड है उमंग 10।